Dear all, this chapter is This is Jordi's Phone. Now, Jordi's father Penny was bitten by a rattlesnake. It is very clear Jordi is the name of a boy. His father name is Penny and his father was bitten by a rattlesnake. That means poisonous snake ke dwara Penny inke papa ko Jordi's ke papa Penny ko rattlesnake ne kaata tha. Jinke karan unhone kya kiya tha? Penny ne kya kiya tha? Quickly एक डो को मार दिया था. देन ही यूज द डोज हर्ट, डोज का हर्ट एंड लीवर को यूज किया टू ड्रॉ आउट द पॉइजन, जहर को निकालने के लिए यूज किया. बट जैसे ही पेनी ने डो को मारा, उसके बाद उनकी एक बच्चा बच गया, जॉर्डी. देन जॉर्डी सॉ दैट डोज बेबी अ लिटिल फॉन वॉज लेफ्ट अलोन. इट इज वेरी क्लियर जॉर्डीज. Jordi is the name of a boy. His father name was Penny and Penny killed a doe and doe's baby, a little fawn. Now, the thoughtful of fawn kept on hunting Jordi's mind. He quietly went to his father's bedside. He asked him how he was feeling. Then he asked him to think about the fawn. He asked him to permit him to bring the fawn home. Jordi wanted to raise him. Yes. इस तरह से उनको परमिशन मिला. At first, Penny was in a dilemma. Jordi argued that raising the fawn would not be a burden. Fawn could drink Jordi's milk until he started eating leaves and acorns. इस तरह से वो स्टार्टिंग में मिल्क लेगा, बाद में वो जैसे ही पत्ते खाने लगे उसके बाद तो फिर वो पत्ते खाएंगे. Now, Jordi also said that his family was responsible for the fawn's प्लाइट. यस, क्योंकि जॉर्डिस का कहना यह है कि उनके फैमिली रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि डो को किसने मारा था? जॉनी के पापा ने मारा था. पेनी एग्रीड दैट इट वुड बी अनग्रेटफुल टू लीव द फॉन टू स्टार्व, सो ही गेव जॉर्डी हिज परमिशन. इसीलिए उनको परमिशन मिल गया कि आप फॉन को ले आओ, क्योंकि वह जहां भी होगा अनाथ होगा, अकेला होगा, क्योंकि उनके मम्मी को मार दिया गया है. ही आस्क्ड हिम टू टेल His mother about it before going to bring the phone in. उसके बाद जॉर्डी ने अपने मम्मी से पूछा. Now Jordi came to the table, sat down very quietly. The mother was pouring coffee in the cups. She was taken aback when Jordi talked of bringing the phone home. Seeing the mother reluctant, Jordi told what his father had said. He said that Penny had said it would be ungrateful to leave the fawn to starve. Clear सी बात है, यदि fawn अकेला रहता है तो उनको बहुत सारी परेशानियां होगी, खाने की पीने की starvation तो होगी, problem आएगी सबसे बड़ी. It will be better that return back home. उससे अच्छा होगा कि हम उसे क्या करते हैं, return back घर ले आते हैं. Before the mother could say anything, Dr. Wilson spoke. Dr. Wilson और उनके एक जो साथ रहते हैं मिलविल, वो हम आगे जानेंगे, उन लोगों ने उन्हें सजेस्ट किया. He told Jordi's mother that nothing in the world comes quite free. He meant that they must pay some price for having taken the life of Doe. Here, the price was to raise the fawn. Millville said, and he offered to take Jordi on his horse to the forest. अब जैसे ही विल्सन, डॉक्टर विल्सन एंड मिलविल दोनों जब आए और जब सजेस्ट हुआ, तो फाइनल ये हुआ कि मिलविल क्या करेंगे, हॉर्स पर जॉर्डी के साथ जाएंगे फॉरेस्ट के तरफ और वहां फोन को सर्च करेंगे कि फोन कहां पर है. इट इज वेरी क्लियर नाउ मिलविल एंड जॉर्डी बोथ आर गोइंग टू द फॉरेस्ट टू सर्च फोन. द मदर फेल्ट हेल्पलेस. शी ओनली टोल्ड जॉर्डी दैट ही कुड गिव द फोन हिज मिल्क. अभी बताया कि बिल्कुल यदि फोन को लोगे तो मैं मिल्क दूंगा दूंगी. शी वुड नॉट गिव him anything else to feed the fawn. No. Millville mounted his horse. Millville apne horse ko bahut aage tak le gaya. He sat Jordi behind him on the horse. Horse par aage jo hai Millville hai, piche Jordi hai, dono baitha aur forest ke taraf chala. Jordi assured his mother, Ma Baxter, that which is very clear, they are from Ma Baxter family, that he would be back before dinner. No. Now, Millville asked Jordi how he knew
दैट द फॉन वॉज मेल. आप ये कैसे पहचानोगे कि फॉन जो है मेल है कि फीमेल है? अब ये बात आ जाती है. What is that? That the spot on the fawn were all in a line. This is indicate that the fawn was male. यदि उन पर स्पॉट जो होगा, जो निशान होगा, यदि लाइन के रूप में होगा, लाइनिंग बना होगा, then it is very clear जो बच्चे हैं, जो फॉन है, लोग के जो बच्चे हैं, ये फॉन मेल है. Now in the second part, once in the forest, Jody wanted meanwhile, meanwhile to go back. अब जंगल में ये सोचने लगा जॉर्डी, चाहता था कि अभी हमें बहुत सर्च किया, सर्च करने के बाद मुझे मिल नहीं रहा, इट विल बेटर कि हम लोग घर चले जाएं. He wanted to be alone with the phone, लेकिन जाना तो चाहता था, वो फोन भी को भी ले जाना चाहता था. There were two reasons. First, it was possible that Jody might not get the phone, for the phone might have dead or be not found. दो कारण हो सकते हैं, तो वो है ही नहीं, जिंदा ही नहीं है, या तो मिला नहीं. In that case, he would not like meanwhile to see his disappointment. Secondly, if he met the fawn, the meeting would be very lovely and sacred. Obviously, jitni mehnat aur lagan se wo fawn ko search kar raha hai Jody, bilkul yadi wo mil jaye, isse acha aur sunahara avsar kuch nahi ho sakta hai. To bahut hi pyara hoga jab wo mil jata hai. He would not like to share it with anyone else. और यदि वो मिल जाता है तो किसी को बताएगा भी नहीं, ऐसा उनके मन में है. इनकी खुशियां इतनी बढ़ जाएगी, वो सोचेगा कि हम इस बातों को सीक्रेट रखे, किसी को ना बताएं कि मुझे फोन मिल गया है. सो जॉर्डी आस्क्ड मेलविल टू गो. ही सेड दैट द स्क्रब वाज टू थिक फॉर द हॉर्स टू गेट थ्रू. मेलविल वाज हाउएवर अफ्रेड टू लीव जॉर्डी अलोन. नाउ ही सेड दैट जॉर्डी कुड बी लॉस्ट इन द फॉरेस्ट और बिटन बाय स्नेक. अब ये मेलविल सोचता है कि यदि मैं जॉर्डी को अकेला छोड़ता हूँ, देन उसे भी कोई स्नेक काट लिया तो भी प्रॉब्लम है, या तो हो सकता है मे बी वो फॉरेस्ट में लॉस्ट हो जाए. जॉर्डी ऑवर सेड मेलविल डिड नॉट हैव टू वरी. जॉर्डी लेकिन बोलना मेलविल को, आपको वरी करने की कोई जरूरत नहीं, आप टेंशन मत लो, यू कैन गो बैक, बिकॉज ये जो हॉर्स है इतनी बड़ी घनी झाड़ियां में जा नहीं सकती है. नो ही वुड बी केयरफुल, सो मेलविल वेंट बैक. अब मेलविल लौट गया, चला गया जंगल से. अब वो अकेला जॉर्डी फॉरेस्ट में रह गया फॉन को सर्च करने के लिए. नाउ नेक्स्ट इन द थर्ड पार्ट, आफ्टर अ व्हाइल जॉर्डी केम टू द कार्केस ऑफ द डो. उनके पास आया, द फॉन वाज नॉट फाउंड नियर बाय. जहां पर डो रहता था पहले कार्केस में, वहां पर जिस इर्द गिर्द में वो रहता था, जिस तरह ठहरता था, जहां पर ऐसा हुआ था, नाउ वहां पर वो फॉन नहीं मिला. क्योंकि जनरली ये सोचा जाता है किसी भी एनिमल का बच्चा बिछड़ जाता है तो सोचता है कि उनके मम्मी पापा जहां रहते होंगे उसी एरिया के आसपास में रहता होगा. तो डो का एरिया को सर्च किया गया, वहां पर वो फोन नहीं मिला जॉर्डी को. ही ट्राइड टू लुक फॉर द स्मॉल हूप प्रिंट बट इन वेन. देन देयर वाज सम मोमेंट डायरेक्टली इन फ्रंट ऑफ हिम. जॉर्डी वाज ओवरजॉयड सी हिज फोन. It was shaky, but it didn't try to rise or run. थोड़ा देर के बाद उन्हें सर्च करते करते दिखा. Jody laid his hand on the fawn's soft neck. He was very happy to feel it. Jody lifted the swan from the grass very softly. He feared that the sight of its mother carcass might agitate the swan. So he avoided the clearing and went through the bushes. It was a difficult walk. He was carrying in the fawn in his arms. Jody सोच रहा था इस जो ये जो यहाँ पर जो इतनी घनी झाड़ियां है, bushes है, इस घासें जो बड़ी बड़ी हो गई है उसमें यदि जाऊं तो चलना तो फॉन को लेकर बहुत ही डिफिकल्ट होगा, बट जाना तो पड़ेगा. उसके बावजूद भी वह फोन को कैरी करके अपने हाथों में वह वहां से निकला डिफिकल्टी के साथ, यहां से आगे बढ़ गया जब उसे मिला तो. नाउ इट वाज अ लॉन्ग वॉक, लेकिन जिस घने जंगल में वह गया था बहुत दूर तक पहुंच गया था, डिस्टेंस बहुत ज्यादा था. ही रीच्ड द ट्रेल, देन ही केम टू द रोड दैट कुड टेक हिम होम. नाउ ही स्टॉप टू रेस्ट. He put the phone down, he bleated and looked at Jody. Jody was charmed. I'll carry you after I get my breath, he said.
His father had told him that a fawn would follow if it had first been carried. So he started slowly. The fawn didn't move. So he came back to pick him. He went ahead carrying the fawn in his arm. He could not go very far. He was too tired this time. However, the fawn followed him as he walked on. He allowed it to walk a little. Then he picked it up again. He reached at the gate of his home carrying the fawn. उसे ऐसा लग रहा था स्टार्टिंग में कि जब मैं उसे गोदी में ले लूंगा तो फिर उसे छोड़ दूंगा तो वो मेरे पीछे पीछे फॉलो करना शुरू कर देगा, बट ऐसा नहीं हुआ। फॉन ऐसा आगे नहीं बढ़ पा रहा था, लेकिन अब जॉडी भी थक गया था। अब जब गेट पर रखा उसे, उसके बाद भी देखा गया कि अब आगे बढ़ सकता है। He reached at the gate of his home carrying the fawn. अब वहां से गेट तक ले आया जॉडी ने फॉन को। At the gate, जॉडी had an idea. अब जब गेट के पास आया तब आइडिया आया। He would walk into his father's room with the fawn after him. But at that, the steps, the fawn, सीढ़ियां पर फॉन would not come up. जो सीढ़ियां थी वो सीढ़ियां पर जो है फॉन चढ़ ही नहीं पा रहा था। जॉडी सो सॉरी रीच्ड हिज फादर्स बेड विद द फॉन ऑन हिम। जॉडी शोड हिज फादर द फॉन। द फादर वाज ग्लैड दैट जॉडी हैड फाउंड व्हाट ही वांटेड। अब उनके पापा भी बहुत खुश हुए कि जॉडी ने उस फॉन को ले आया जिसे वो भी चाहते थे। नाउ वन थिंग आई वांट टू शेयर, डो दैट मींस मृगी, मृग फीमेल जेंडर, मृगी एंड फॉन मृगी का बच्चा। जॉडी ऑफर्ड द मिल्क टू द फॉन। अब यहां पर जॉडी जब फॉन को अंदर लाया तो उसे ऑफर्ड किया मिल्क के लिए, मिल्क ताकि वो मिल्क पिए, दूध पिए। द मिल्क वॉज इन द गार्ड, वो गार्ड में था, कटोरे में था। द फॉन कुड नॉट ड्रिंक इट, और फॉन उसे पी नहीं सकता था। Then Jordi dipped his finger in the milk and thrust them into the fawn's soft mouth. अब Jordi ने उसे कैसे पिलाया? अपने फिंगर को मिल्क में दिया, डुबाया। Then वो अपने फिंगर को फॉन्स के सॉफ्ट माउथ में डाला और वो उसे धीरे धीरे इस तरह से उसके जो प्यास थे वो बुझने लगे, कम होने लगे। द फॉन ड्रैंक द मिल्क ग्रीडली। Then he lowered his fingers into the gourd. The fawn drank from the gourd. No. अब जो है धीरे धीरे वह दूध पीने लगा उस गॉड से। थैंक यू सो मच।